नमस्कार, मैं डॉक्टर विनोद कुमार दिनकर, कल्याण होम्यो क्लिनिक जहानाबाद। दोस्तों, आज वीडियो का विषय है खांसी, सूखी खांसी, ड्राई कफ। हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम में किसी तरह का इन्फेक्शन होने के कारण इरिटेशन होती है और इरिटेशन की वजह से उसका एक रिफ्लेक्टिव एक्शन होता है जिसकी वजह खांसी होती है। खांसी दो तरह का होता है, एक ड्राई कफ सूखी खांसी और एक वेट कफ यानी कफ निकलने वाला खांसी। दोस्तों, सूखी खांसी हमारी अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम में किसी तरह का इन्फेक्शन होने के कारण होता है, जैसे नाक, गला, श्वास नली, ग्रास नली, लैरिंग्स इत्यादि में बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन होने के कारण सूखी खांसी होती है। इसके अलावा ग्रास नली में एसिड का रिफ्लेक्शन होने के कारण ग्रास नली में इरिटेशन होती है और सूखी खांसी होती है। अब सूखी खांसी का कुछ खास होम्योपैथ दवा को बताने जा रहा हूं। पहला दवा ब्राइनिया 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि सूखी खांसी के साथ गला में सूखापन हो और अत्यधिक प्यास लगती है, इसके साथ ही सीना में खांसने पर दर्द होता है जो स्थिर रहने पर या दबाने पर आराम मिलता है और खांसने पर या हिलने डोलने पर दर्द बढ़ता है, तो ब्राइनिया 30 नंबर 2-2 बूंद करके 4 बार सुबह, दोपहर, शाम, रात सेवन करेंगे, खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा है फास्फोरस 200 नंबर का सेवन करेंगे। यदि गला में ठंड लगने के कारण सूखी खांसी होती है, इसके साथ ही गला में गुदगुदाहट के साथ खांसी होती है और सीना में कसापन महसूस होता है, यदि इसके साथ सूखी खांसी हो या बोलने, हंसने पर सूखी खांसी होती है और खांसी के साथ रोगी का आवाज बैठ जाता है और रोगी ठंडा पानी पीना चाहता है, तो फास्फोरस 200 नंबर 2 बूंद शाम के शाम सेवन करेंगे, खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा है र्यूमेक्स 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि ठंडी हवा का श्वास लेने के कारण सूखी खांसी होती है, इसके साथ ही गला में सुसुराहट के कारण यदि सूखी खांसी होती है और ऐसा अनुभव होता है कि गला में अंदर कुछ सटा हुआ है, तो र्यूमेक्स 30 नंबर 2-2 बूंद करके 4 बार सुबह, दोपहर, शाम, रात सेवन करेंगे तो सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा है एकोनाइट 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि ठंडा वातावरण में जाने के कारण अचानक सूखी खांसी होती है, इसके साथ ही सोने के समय तेज सूखी खांसी होती है और खांसी के समय बेचैनी होता है और गर्म स्थान पर जाने पर खांसी में आराम मिलता है, तो एकोनाइट 2-2 घंटे पर 2-2 बूंद सेवन करेंगे, खांसी ठीक हो जाएगा। अगली दवा है एंटिमोनियम टार्ट 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि ऐसा अनुभव हो कि पूरा फेफड़ा कफ से भरा हुआ है और सूखी खांसी होती है और खांसने पर कफ नहीं निकलता है, तो एंटीमोटार्ट 30 नंबर 2-2 बूंद करके 4 बार सुबह, दोपहर, शाम, रात सेवन करेंगे तो सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा है बेलाडोना 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि गला में सुरसुराहट या बोलने के कारण खांसी होती है, इसके साथ ही सिर में तेज फटने की तरह दर्द होता है और चेहरा तमतमाया व लाल रहता है, तो बेलाडोना 30 नंबर 2-2 बूंद करके 4 बार सुबह, दोपहर, शाम, रात सेवन करेंगे, सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा है कैमोमिला 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि सूखी खांसी न्यूरोलॉजिकल है, यानी क्रोध, इमोशन के कारण सूखी खांसी होती है, इसके साथ ही खुली हवा में जाने पर खांसी होने लगती है या चिड़चिड़ापन के कारण खांसी होती है, तो कैमोमिला 30 नंबर 2-2 बूंद करके 4 बार सुबह, दोपहर, शाम, रात सेवन करेंगे तो सूखी खांसी ठीक हो जाएगी।
अगली दवा है ड्रोसेरा। ड्रोसेरा 200 नंबर का सेवन करेंगे। यदि बिस्तर पर सोने के बाद यदि शरीर गर्म होता है और उसके बाद सूखी खांसी होने लगती है, या बोलने के कारण या हंसने के कारण या गला में सुरसुराहट के कारण सूखी खांसी होती है, तो ड्रोसेरा 200 नंबर 2 बूंद सुबह शाम सेवन करेंगे, सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा है फेराफॉस। फेराफॉस 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि ठंड लगने या एलर्जी के कारण सूखी खांसी होती है, जो ठंडी हवा में जाने पर या रात में या सुबह के समय खुली हवा में जाने पर खांसी बढ़ती है, तो फेराफॉस 30 नंबर 2 बूंद करके 4 बार सुबह दोपहर शाम रात सेवन करेंगे, सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा है हिपरसल्फ। हिपरसल्फ 200 नंबर का सेवन करेंगे। यदि ठंडी हवा में जाने या ठंडा पानी पीने के कारण तेज सूखी खांसी होती है, तो हिपरसल्फ 200 नंबर 2 बूंद सुबह के सुबह सेवन करेंगे, सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा है इपिकार्ड। इपिकार्ड 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि खांसते खांसते उल्टी हो जाए या मुंह में पानी भर जाए, तो इपिकार्ड 30 2 बूंद करके 4 बार देने पर सुबह दोपहर शाम रात सेवन करेंगे, तो सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा है नक्सबोम। नक्सबोम 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि किसी काम को करने के कारण यदि सूखी खांसी होती है, चाहे वह काम मेंटल हो या फिजिकल हो, इसके साथ ही खांसते समय ठंड अनुभव होता है और देर तक खांसने पर सिर में या पेट में दर्द होता है, तो नक्सबोम 30 नंबर 2 बूंद करके 4 बार सुबह दोपहर शाम रात सेवन करेंगे, सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा है अस्पंजिया। अस्पंजिया 30 नंबर का सेवन करेंगे। यदि ठंडी मौसम में तेज सूखी खांसी होती है या कुकुर खांसी होती है, जो लेटने पर या रात को बढ़ता है, तो अस्पंजिया 30 नंबर 2 बूंद करके 4 बार सुबह दोपहर शाम रात सेवन करेंगे, सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा है सल्फर। यदि जलन या सुरसुराहट के साथ सूखी खांसी होती है, जो रात में बिस्तर पर पड़ता है, इसके साथ ही श्वास लेने में दिक्कत होती है और स्नान करने के बाद खांसी बढ़ता है, तो सल्फर 200 नंबर 2 बूंद सुबह के सुबह सेवन करेंगे, तो सूखी खांसी ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अब इस वीडियो के अंत में आपसे एक छोटा सा आग्रह है कि यदि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। इसके साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए